दोस्तों ये वो दिन था जब पूरा पाकिस्तान की चीखें निकल गई थी, जब हमारा सुपरसोनिक मिसाइल मिसफायर होकर पाकिस्तान में जा गिरा। अब इसको लेकर पाकिस्तान की फिर से बेइज्जती हो गई है और गौर फरमाइएगा फिर से हमारे पड़ोसी मुल्क आतंकिस्तान यानी पाकिस्तान पूरी दुनिया में भारत के न्यूक्लियर वेपन की सेफ्टी के ऊपर सवाल उठाता रहा, लेकिन किसी ने उनकी एक भी ना सुनी। गौर फरमाइएगा हमेशा की तरह उल्टा जो बाइडेन ने पाकिस्तान के न्यूक्लियर वेपन की सेफ्टी के ऊपर सवाल उठा दिया। इस बेइज्जती से पाकिस्तान बाहर निकल ही रहा था कि फिर से इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी ने पाकिस्तान के भारत के न्यूक्लियर वेपन्स की सेफ्टी पर उठाए सवाल का मुंहतोड़ जवाब दिया। आईए ने कहा कि मिसाइल कोई वॉरहेड्स को कैरी नहीं कर रहा था, कोई डैमेज भी नहीं हुआ और भारत एज ए रेस्पॉन्सिबल देश उन अधिकारियों को भी टर्मिनेट कर दिया है, तो कोई कंसर्न बनता ही नहीं। और कहा कि हमें भारत की न्यूक्लियर फैसिलिटीज पर कोई डाउट नहीं है और आईए ने कहा कि भारत की न्यूक्लियर एनर्जी का एक ब्राइट फ्यूचर है। दोस्तों ये सब सुनने के बाद पाकिस्तान को यह कहूंगा कि आपको घबराना नहीं है, क्योंकि आएगा इमरान और बनाएगा नया पाकिस्तान। फिलहाल वीडियो को लाइक करें और डिफेंस और वर्ल्ड अफेयर्स के लिए सब्सक्राइब करें।